आखिर क्या मजबूरी रही होगी जो दिल में घुटन और चेहरे पर हंसी ले आते हैं। सोशल मीडिया की इस दुनिया में अक्सर लोग मुखौटा लगाते हैं, क्यों नहीं वे अपना दर्द और जज्बात किसी से साझा कर पाते हैं। आखिर क्या मजबूरी रही होगी जो वो जिंदगी से हार जाते हैं दोस्तों। आखिर क्या मजबूरी रही होगी जो, हाँ।